तो हेलो फ्रेंड्स जय जगन्नाथ शुभ सकाळ आज आम बाहरलु बाबूंकर गोटे फ्रेंड को घर को जेहेतु आज संडे थिला से मैंने हमको लंच पे इनवाइट करते से सहित मिसिक बहुत खुशी लगिला लंच सारिक सहित टाइम स्पेंड कलु तो सेठू आसला बेले बाटर देखिलु बहुत सुंदर गोटे व्यूज तो जेहेतु एयरपोर्ट से पाखे थिला सेठिकार नजारा बहुत सुंदर थिला से दी जन टे बसिलु टाइम पास हो गला आमर तो सेठू आसला पर मार्केट रे किसी काम थिला मार्केट रे काम सरला परे रूम को फेरला बेल को देखिलु ठाकुरंकर विसर्जन होची ठाकुर बहुत सुंदर देखा जाउथिले देखंतु।